दोस्तों, जैसा कि हम सबको पता है, आज भारत बनाम पाकिस्तान का मैच है। इस मैच की उत्सुकता केवल भारत और पाकिस्तान में ही नहीं बल्कि पूरे विश्व में है। हाल ही में वेदर फोरकास्ट की तरफ से एक खबर आई है कि पल्लीकले इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम जो कि श्रीलंका में है, वहाँ का मौसम कुछ ठीक नहीं है। वहाँ पे 80% ये संभावना है कि भारी बारिश हो सकती है। उससे ये साफ ज़ाहिर होता है कि शायद आज क्रिकेट जगत के फैंस के लिए ये बुरा दिन हो सकता है।